नमस्ते दोस्तों, आपके चैनल योर हेल्थ केयर टॉपिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दी आने वाली है और मौसम के बदलने के साथ साथ बच्चों और बड़ों को खांसी की दिक्कत आने लग जाती है। आज हम खांसी का देसी इलाज के बारे में जानते हैं। सामग्री: अदरक का रस और देसी शहद। लगभग 2 छोटे चम्मच अदरक का रस लें और उसमें लगभग 2.5 छोटे चम्मच शहद मिलाएं। इसे अच्छे मिश्रण को हल्का गर्म करें। इसे 1 मिनट से भी कम समय तक गर्म होने दें और फिर आप गीली खांसी के लिए दिन में लगभग 3 से 4 बार इसका सेवन कर सकते हैं।